गुड मॉर्निंग PP3 क्लास। गुड मॉर्निंग बेटा, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब? फाइन। आज हम अपनी इंग्लिश की क्लास में साउंड ऑफ ई रिवाइज कराने जा रहे हैं बेटा। ये देखिए आपकी बुक है लिटरेसी स्किल शीट। इस वाली बुक में बेटा आपका ई साउंड वर्ड दिया हुआ है। देखिए पेज नंबर है आपका 48 पे, ठीक है। आपको ये अभी हम लर्न कराएंगे। नेक्स्ट आपका जो वर्कशीट दी हुई है उसको हम क्लियर करेंगे, ठीक है। पहले हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। साउंड ऑफ ई, क्या कर रहे हैं हम? साउंड ऑफ ई। तो साउंड ऑफ ई क्या है हमारा? आपने देखा था ना साउंड ऑफ ई में ईडी 4 पार्ट होते हैं। ईडी, ईएन, ईटी और ईजी। यही होते हैं ना 4 पार्ट, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, यही होते हैं ना। ये हम कर चुके हैं। ईडी, ईएन, ईटी और ईजी हम पहले 2 क्लासेस में रिवाइज कर चुके हैं। आज हम इसको बुक से रीड करेंगे, ओके। आज हम साउंड ऑफ ई को बुक से रीड करेंगे और फिर आपका वर्कशीट करेंगे। देखिए PP3 क्लास, रीड एंड लर्न द वर्ड्स विद साउंड ऑफ ई। बेटा फिर से देख लीजिए, आपकी लिटरेसी स्किल शीट वाली बुक में है ये पेज नंबर 48 पे। ध्यान दीजिए, सभी अपनी बुक ओपन करेंगे और रीड करेंगे। रीड एंड लर्न द वर्ड विद साउंड ऑफ ई। तो आप देखेंगे फर्स्ट है हैन, डैन, टैन, मैन, एग, बैग, कैट, लैट, बैड, रैट, लैट, फैट, नेट, वैट, बैट, कैट, बॉल, डॉल, बॉल, शेल। ठीक है बेटा, तो आपको ये पहले भी आप कर चुके हैं 2 क्लासेस में। ये अपने आप से अब आप रीड करेंगे। नेक्स्ट आपका ट्रेस द गिवन वर्ड विद सिमिलर साउंड। देखिए बेटा, ट्रेस द गिवन वर्ड विद सिमिलर साउंड। आपका यहाँ पे ईडी वाले साउंड है बेटा, देखिए ध्यान से। WED क्या है? WEB वेब, WEB वेब। अब फिर आगे ये आपको ये वर्ड जो है इधर इनको ट्रेस करना है। आप अपनी बुक में आज का आपका वर्क यही है बेटा, होमवर्क। द ई साउंड वर्ड 48 नंबर पेज पे जो आपके ट्रेसिंग साउंड्स हैं। ट्रेस द गिवन वर्ड विद सिमिलर साउंड। इनके साउंड एक जैसे, ये है वेब वाले साउंड, फिर है TEST, ST वाले साउंड, उनमें सभी में ST वाला साउंड आएगा। बेस्ट, रेस्ट, वेस्ट, ऐसे ही वेब। तो इसमें E और
अपनी वर्कशीट पे। आज हमें अपनी वर्कशीट कंप्लीट करनी है, ठीक है। अभी आप बोर्ड पे देखेंगे, ध्यान से आपकी वर्कशीट करेंगे। देखिए बेटा क्या बोल रहा है, राइट द करेक्ट वर्ड फॉर ईच पिक्चर। फिर से सुनिए, राइट द करेक्ट वर्ड फॉर ईच पिक्चर। इन पिक्चर्स में आपको करेक्ट वर्ड फिल करने हैं, ओके। टेक हेल्प फ्रॉम द हेल्प बॉक्स। क्या बोल रहे हैं ये, टेक हेल्प फ्रॉम द हेल्प बॉक्स। ये आपका हेल्प बॉक्स है। आपको यहाँ से वर्ड चूज करके आप पिक्चर पहचानते हैं। जैसे ये नेस्ट था, नेस्ट हो गया। ये हमारा नेक्स्ट है हैंड, तो हमें हैंड का यहाँ से देखना है, क्या है ये 4th नंबर पे आपका है, उसको फिल करेंगे। फिर है बी यहाँ करेंगे, फिर है नेट, ऐसे ये जेट, ट्री, बैट, ठीक है। ये है आपका क्या, ये नेट भी हो गया, जेट भी हो गया, वेब, नेस्ट, ये हमारी लेग हो गई, ठीक है। ये वेब है, ये लेग है। तो अभी आपको इनमें से देख के अपना ये फिल करेंगे। चलिए, फर्स्ट है हमारा नेस्ट। वो बेटा मैं यहाँ पे आपकी पिक्चर शो नहीं करूँगी, आपके बुक्स में है। मैं सिर्फ हेल्प बुक से आपको यहाँ पे ये राइट करना ही बताऊंगी। आप ये राइट करना देखेंगे और अपनी आप चाहें तो वीडियो के साथ साथ अपनी बुक में राइट भी कर सकते हैं हेल्प बॉक्स की सहायता से। अदरवाइज मैं कर रही हूँ, मुझे देख के बोर्ड से वो भी आप कर सकते हैं। चलिए, हमारे फर्स्ट लाइन के तीनों आपको ट्रेस करने बेटा। देखिए NEST, इनको आपको सिर्फ ट्रेस करना है। NET नेट को भी आपको ट्रेस करना है। फिर आपका बेड BED बेड, इसको भी आपको सिर्फ ट्रेस करना है। नेक्स्ट लाइन है उसमें 3 और उससे नेक्स्ट है उसमें भी 3। हमें 6 वर्ड हेल्प बॉक्स की सहायता से यहाँ पे फिल करना है। फर्स्ट है हमारा, किसकी पिक्चर है, सेकंड लाइन की फर्स्ट पिक्चर किस चीज की है बताइए। आप सबने देखी है ना हैंड, तो इसकी है फर्स्ट पिक्चर है हमारे पास हैंड, ठीक है बेटा। देखिए सेकंड लाइन की फर्स्ट पिक्चर हमारे पास हैंड, तो फर्स्ट है हमारे जेट, नेट, वेब, हैंड। तो हमें वहां पे क्या फिल करना है, हैंड। ठीक है, क्या फिल किया हमने, तो हमारा सेकंड लाइन का फर्स्ट कॉलम में आएगा बेटा हैंड। सेकंड है हमारा, सेकंड लाइन में ही हम नीचे जाएंगे सेकंड उसमें रो में। ये क्या है, देखा है ना सभी ने, ये हमारा जेट। जेट क्या है, जेट। हेल्प बॉक्स में देखो फर्स्ट लेटर आपका जेट है,
रीड करनी है आपको साउंड ऑफ ई का चैप्टर। आपका दोनों वर्कशीट आपको ने कंप्लीट करनी है बहुत अच्छे से। बोर्ड पे देखिए बेटा ध्यान से।